जाफरानी चिकन कोरमा बनाने के लिए हमें चाहिए 800 ग्राम मुर्गा 8 या 10 टुकड़ों में कटा हुआ, 6 लौंग, 8 काली मिर्च के दाने, 1 टुकड़ा दालचीनी, 4 बड़ी इलायची कुटी हुई, 4 हरी इलायची कुटी हुई, 2 तेज पत्ते, 1 छोटा चम्मच जीरा, 250 ग्राम प्याज, 1/4 छोटा चम्मच जायफल घिसा हुआ, चुटकी भर जावित्री पाउडर, 400 ग्राम गाढ़ा दही, नमक आपके स्वाद के अनुसार, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 2 चुटकी केसर, 2 बड़े चम्मच गुनगुना दूध, 2 बड़े चम्मच घी और 2 बड़े चम्मच बादाम का पेस्ट। चिकन को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लें, फिर कांटे या तेज छुरी से चारों ओर उसे गोद लें। अब प्याज में थोड़ा सा पानी डालकर उसका पेस्ट बना लें। 2 लीटर के गहरे बर्तन में घी डालकर 100% पावर पर करीब 1.5 मिनट माइक्रोवेव करें। इसमें लौंग, काली मिर्च के दाने, दालचीनी, जायफल, जावित्री, तेजपत्ता, बड़ी इलायची, हरी इलायची और जीरा डालकर 100% पावर पर करीब 1 मिनट तक माइक्रोवेव करें। अब इसमें प्याज का पेस्ट डालकर 100% पावर पर 10 मिनट तक माइक्रोवेव करें। पकाते समय 2-3 बार जरूर चलाएं। अब इसमें फेंटा हुआ दही, नमक, लाल मिर्च पाउडर, बादाम का पेस्ट व हल्दी पाउडर मिला लें। फिर 2 बड़े चम्मच दूध में घुली हुई केसर मिलाकर 100% पावर पर 3 मिनट तक माइक्रोवेव करें। अब इसमें चिकन के टुकड़े डालकर मिला लें और 100% पावर पर 10 मिनट तक माइक्रोवेव करें। पकाते समय 2-3 बार जरूर चला लें। अब इसे 10 से 15 मिनट तक एल्यूमिनियम फॉइल से ढककर रखें और जायकेदार जाफरानी चिकन कोरमा गर्मा गर्म परोसें।